हेलो गाइस, गुड मॉर्निंग। वेलकम बैक टू माय चैनल लोपुट राकेश ब्लॉग्स। सो गाइस, कैसे हो ठंड में? हम तो थोड़ा सा ठीक है, यानी मुझे ना ज़ुकाम खांसी और सर्दी बहुत है। आपको आवाज़ मेरा सुन के शायद पता चल रहा होगा। तो नाक तो बंद होता है ना, रात में बहुत दिक्कत होता है सोने में। तो हम सोचे कि ये जब कोल्ड कफ तो हो ही रहा है और मेरे को परेशान कर रहा है, तो क्यों ना हम इस परेशानी में आपको थोड़ा सा खुशी दे पाए। हम तो खुद परेशान हैं, सर्दी जुकाम होने से मेरे को बहुत तबीयत ख़राब हो जाता है और हम खुद फ्रस्ट्रेट हो जाते हैं क्योंकि नाक मेरा बंद हो जाता है बहुत, और कफ तो सर्दी तो होते ही रहता है। तो गाइस, हम सोचे ना, आप लोग बोल रहे थे बहुत ज़ुकाम वाला होगा तो आप कफ निकालो विथ स्पीड। तो हमने सोचे कि आज वही वाला वीडियो बनाएंगे, कफ विथ स्पीड। ठीक है, तो इसीलिए ना कफ भी निकालेंगे, स्पीड भी। ठीक है, इसीलिए हमने ना खाली कटोरी बोल ले लिए हैं, यहाँ पे रख रही हूँ। और तो चलिए अब निकालते, ज़्यादा बोल नहीं रही हूँ। बोलने का भी ना मन नहीं करता है जब तबीयत ख़राब होता है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो। ये कफ वाला ही है, देखो, आपको शायद नहीं दिख रहा होगा। ये देखो कफ वाला है। कफ वाला थूक है। आप लोग बोलते हो कि कफ वाला वीडियो बनाने के लिए, तो हमने कफ वाला ही वीडियो बना रही हूँ। पूरा कफ है। पूरा यहाँ पे कफ जमा हो गया है, बहुत कफ हो जाता है। थोड़ा सा ठंडा लगने से मेरे को कफ बहुत होता है। जितना भी हम स्पीड किए हैं ना, सब में कफ है। तो आप देख सकते थे कितना ज़्यादा हम कफ निकाल रहे हैं। अब तो हो नहीं रहा है, उल्टी टाइप का आ रहा है। और एक बार ट्राई करते हैं। ये भी कफ था। और तो नहीं हो रहा है गाइस। तो आपका वीडियो कैसा लगा बताना। वहीं तक वीडियो को एंड करती हूँ। तो चलिए, तबीयत बहुत ख़राब लग रहा है गाइस। फिर मिलती हूँ बाद में फिर नेक्स्ट वीडियो में। तो गाइस, हम आपको दिखाने भूल गए थे ये कफ। तो देखो, यही जमा हुआ है,
देखो कितना सारा कप है यहाँ, देख रहे हो, ये देखो कितना